गले में खराश और कफ की वजह से चल रही खांसी कितना परेशान करती है, इसका अनुभव आपको भी होगा ही। आप तुरंत आराम चाहते हैं, जबकि डॉक्टर से आपका मिलना शाम का है। ऐसे में आपको अजवाइन का सहारा लेना चाहिए। अजवाइन ना सिर्फ खांसी दूर करती है, बल्कि यह जमे हुए बलगम को भी बाहर निकालकर आपकी श्वास नली को साफ करती है। यह शक्तिशाली एंटीसेप्टिक भी है। ज़्यादा कफ होने की स्थिति में एक कप खौलते पानी में 1 या 2 चाय के चम्मच भर अजवाइन 10 मिनट तक उबालें। इस प्रकार तैयार की हुई चाय को दिन में 3 बार पिएं। अजवाइन सांस की तकलीफ को भी दूर करने में सहायक होती है। अगर आपको सांस की समस्या है तो आपको अजवाइन जैसी गर्म और खुश्क वनस्पति की ज़रूरत है। अजवाइन श्वसन तंत्र के इन्फेक्शन का पारंपरिक इलाज तो है ही, यह एक शक्तिशाली एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल वनस्पति भी है। अजवाइन की 1-2 चम्मच सूखी पत्तियां 1 कप गर्म पानी में 10 मिनट तक भिगोएं। इस प्रकार तैयार किया गया काढ़ा दिन में 3 बार पीने से लाभ मिलता है।